अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अनदर व्लॉग। मैं और अभी अब्दुल्ला जो हैं सामने बर्ड एवरी में जा रहे हैं। तो इंशाल्लाह आपको वहाँ चल के, हम अब्दुल्ला भाई किधर घूम रहे हो यार, इस साइड पे आओ। तो अभी चल के ना आपको अंदर शो करवाते हैं। ये अपार्टमेंट बने हुए हैं रेंट के लिए ना। वो सामने मामू का ऑफिस है, मैं जूम करके दिखाता हूँ, ये वाला ना। तो अभी चलते हैं अंदर, तो आपको अंदर जाके बर्ड से मिलवाते हैं, उनका शौक भी करवाते हैं हम। तो दोस्तों हम एंटर हो चुके हैं। ये देखें माशाल्लाह है। ये अंदर विज़िट करने की ना, तो किसने शो डाला हुआ अंदर विज़िट करने की पर हेड जो है ये फ़ीस लिखी हुई है इन्होंने। पर हेड जो है 200। तो अभी हम पे करते हैं, तो अंदर चलते हैं। तो दोस्तों फाइनली हम जो है वो अंदर आ चुके हैं ये टिकट लेके। तो ये देखें माशाल्लाह से आप ना, ये देखें, चेक करें माशाल्लाह से आप लोग ना। काफ़ी खूबसूरत बर्ड है इधर, ये देखें माशाल्लाह से आप। वो तो दोस्तों काफ़ी खूबसूरत बर्ड हैं इधर, ठीक है। तो माशाल्लाह से काफ़ी प्यारा सिस्टम इन्होंने बनाया हुआ है। ये देखें आप लोग ना, अभी आपको सारे जो बर्ड्स हैं वो दिखाते हैं। तो ये मकाओ चेक करें आप लोग, ये चेक करें माशाल्लाह से, ये देखें। ये अफ्रीकन गोइना फॉल है माशाल्लाह से, आप लोग देखें। तो दोस्तों ये मोरनी बैठी हुई है अपने बच्चों को लेके ना, माशाल्लाह से देखें, अपने बच्चे लेके तो बैठी हुई है। काफ़ी प्यारे प्यारे बर्ड हैं इधर, ये देखें। मकाऊ चेक करें आप, ये मकाऊ चेक करें रेड कलर में। और ये इनका ब्रीडिंग बॉक्स लगा हुआ है जिसमें ये ब्रीड करते हैं। ये देखें, ये इसका ना ब्रीडिंग बॉक्स है, इसमें ये ब्रीड करते हैं। माशाल्लाह से काफ़ी प्यारे प्यारे बर्ड हैं इधर, ये देखें आप लोग माशाल्लाह से कितना प्यारा बर्ड है। ये चेक करें आप लोग माशाल्लाह, काफ़ी रेयर बर्ड है इधर ना। ये फ्लाइंग डक है, फ्लाई करती है। ये ऊपर उन्होंने नेट लगाया हुआ है, जाल ना, ताकि कोई बर्ड वगैरह जो बाहर ना जा सके। तो दोस्तों ये मोर है ब्लैक शोल्डर, माशाल्लाह से भी इसकी टेल गिरी हुई है। एक तो यार इन्होंने मकाओ ने शोर डाला हुआ, बेहद शोर। तो काफ़ी प्यारे प्यारे बर्ड हैं, तो भी दिखाते हैं आपको ना। ये चेक करो आप लोग माशाल्लाह से, ये देखें माशाल्लाह। ये वाइट मोरनी है, तो इसका नाम आई थिंक जो है केवी इसको कहते हैं शायद। ये शुतुरमुर्ग की नस्ल है एक ना। तो दोस्तों आप ये चेक करें, ये जो परिंदा है ना ये वाला, ये पूरी फ़िश जो है ना खा लेता है। और ये जो नीचे से इसका जो मांस है ना, इधर ये अपना पानी स्टोर कर सकता है, अपनी खुराक जो है ना वो स्टोर कर सकता है इसके अंदर ना। तो माशाल्लाह अल्लाह ने काफ़ी खूबसूरत परिंदे जानवर पैदा किए हुए हैं। इसके साथ का एक ये सामने बैठा हुआ है, ये देखें आप। अभी इसने शावर लिया तो अपने पर जो है ना वो खुश्क कर रहा है।
तो ये देखें। और दूसरा ये जो डक हैं ये भी चेक करें माशाल्लाह से कितनी खूबसूरत हैं, काफ़ी प्यारे बर्ड हैं। उसके बाद ये देखें आप लोग, माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह पाक जो है इनको नज़र बद से बचाए। मोर जो है ना, और दूसरा मकाओ काफ़ी तादाद में इधर, ये इसको कहते हैं सिल्वर पाइड। ये जो मोर है ना पीकॉक, ये सिल्वर पाइड है, ठीक है जी। तो ये देख लें, वो सामने ड्रैगन हंटर कूंज जो मैंने रखी होती थी वो सामने। ये अफ्रीकन ग्रे पैरट बैठे हुए हैं, ये देख लें आप लोग, ये देखें माशाल्लाह। तो दोस्तों इन्होंने जो है ना पिजन्स वगैरह भी रखे हुए हैं, ये देखें माशाल्लाह से कबूतर वगैरह भी, ये कुछ मटकों के अंदर बैठे हुए हैं, अंडे वगैरह दिए होंगे इन्होंने ना। ये देखें ऊपर से कैसे घूर के देख रहा, मुझे चेक करो आप लोग कैसे घूर रहा है। ये ऊपर उन्होंने ब्रीडिंग बॉक्स लगाए हुए हैं मकाओ के, वो सामने देखें आप लोग ना। दोस्तों अभी जो है हम ऊपर जा रहे हैं, ऊपर चल के आपको जो है ना वो इधर का आपको व्यू कर सारा सीन चेक करवाते हैं। ऊपर जाकर छोड़ देंगे कितना उन्होंने नीचे है, ये देखें ऊपर भी मकाओ माशाल्लाह से काफ़ी अच्छी इन्वायरमेंट इन्होंने दी हुई है बर्ड्स को ना। ये देखें माशाल्लाह, वो देखें माशाल्लाह, ये देखें अकेले सुल्तान किधर बैठा हुआ इस टाइम, सुल्तान साहिब। ये सामने इन्होंने ना बॉक्स लगाए हुए हैं ब्रीडिंग के लिए ना मकाओ के, ये देखें आप लोग, ये सारे बॉक्स जो है ना इन्होंने ब्रीडिंग के लिए लगाए हुए हैं पैरट्स के लिए ना। ये देखें किधर बैठा हुआ इसका, तो माशाल्लाह से काफ़ी अच्छा इन्होंने सिस्टम इधर बनाया हुआ है। इसके बाद ये देखें आप लोग ऊपर से व्यू चेक करो आप लोग, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। अब्दुल्ला भाई पता नहीं क्या देख रहे हैं, अब्दुल्ला भाई क्या नोट कर रहे हैं आप, तजस्सुस में पड़ गए हैं आप। मैं ये नोट कर रहा हूँ अब्दुल्ला भाई परिंदों के साथ कितना ज़्यादा प्यार करते हैं। परिंदों से भाई हमें प्यार है अल्हम्दुलिल्लाह, काफ़ी प्यार है। परिंदे भी काफ़ी पहले रखे हुए थे, अब तो ख़त्म कर दिए हैं। तो इस तरह की जगह हो ना खुली, फिर शो करने का भी मज़ा आता है, परिंदा भी खुश रहता है और ख़ुद भी बंदे को जो है मज़ा आता है। तो ये देख लें आप लोग, इधर से सारा अपना व्यू चेक करें माशाल्लाह से। आप जब कभी भी बैरियन के लिए आएँ तो लाजमी आप इधर चक्कर लगाएं। 200 जो है इसकी टिकट है पर हेड। ये देखिए माशाल्लाह पास आकर बैठा है, ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह। वो सामने उन्होंने इनको खाना डाला वो कॉर्नर में ना, तो उधर से ये खाना खाने जा रहे हैं। तो ये पुल बना हुआ है इसके अंदर से ना, ये अप डाउन हो रहा है। ये सामने देखिए अब्दुल्ला भाई भी हमारे साथ साथ हैं। तो बर्ड्स ने यार काफ़ी शोर डाला हुआ है, तो ये देख लें आप लोग माशाल्लाह। ये सामने पिजन्स का एक पेड़ रहा, ये देखिए माशाल्लाह। ये देखिए बड़ा शोर डाला हुआ यार इन्होंने ना। वो सामने कॉर्नर में इन्होंने दाना डाला, मैं दिखाता हूँ आपको, वो सामने उधर सारे बर्ड जो है ना इस टाइम अब खाना खा रहे हैं। ये देखें पेड़ माशाल्लाह से इधर बैठा हुआ है, वो देखें जी सारे पेड़ जो भी है ना मेल फीमेल वो इकट्ठा बैठा हुआ है एक ही जगह पे ना, अपनी अपनी जगह पे। एक पेड़ ये बैठा हुआ है, ये जो साथ साथ बैठे हुए हैं ना आप समझ लेना कि ये पेड़ है, ठीक है। और कुछ वो सामने खा रहे हैं, नीचे चल के आपको दिखाते हैं वो भी। ये देखें खाना खा रहे हैं सारे माशाल्लाह से ना, ये देखें आप लोग। मोर भी इनके साथ ही लगा हुआ है, कबूतर भी साथ ही लगे हुए हैं। ये देखें माशाल्लाह से सारे जो हैं इस टाइम खाना खाने में मसरूफ़ हैं, देख लें आप लोग ना।
ये देखिए माशाल्लाह कितने प्यारे लग रहे हैं माशाल्लाह जी। एक ऊपर बैठ के अपनी बारी का वेट कर रहा है। ये नीचे मोर हजरात जो हैं ये नीचे लगे हुए हैं इसका। तो काफ़ी प्यारे प्यारे बर्ड्स इन्होंने माशाल्लाह इधर रखे हुए हैं। ये देखें, तो ये सामने इन्होंने ना ब्रीडिंग बॉक्स लगाए हुए हैं पैरट्स के लिए ना। हाँ जी मोर मियाँ, क्या हाल है, ठीक हो? ये तो डर ही नहीं रहा। अच्छा, इसका पाँव जख्मी है बेचारे का। ये देखें, तो ये सामने इन्होंने ना ब्रीडिंग बॉक्स लगाए हुए हैं। ब्रीडिंग सीज़न जो है बर्ड्स का वो स्टार्ट हो गया है, तो सब जो हैं खाने में इस टाइम मसरूफ़ हैं।